Each day we see the sunrise and the sunset. Light always fades to the darkness. Darkness gives new rays to the sparklings, and sun shines in the morning. That's the rule of the world. And today we are riding the similar roller coaster of the emotions. So, a very warm welcome to all of you, honorable principal sir, respected teachers, and all my dear friends. I, Anisha of class 12 science, I am going to conduct this farewell party of batch 2021. This is the grand farewell party of the batch 2021. It is said, man proposes and God disposes. But this doesn't hold true for our batch. The prize moment of class 12th have been stolen from us by the cruel hands of corona pandemic. We have brought a variety of programs for all of you. So let's take this day to celebrate all the memories we have made together down the lanes, in the classrooms and corridors through so many years. I can't resist myself to recite a couple of lines from one of my favorite songs. So here it goes. Goodbye to you, my trusted friends, but we have known each other since we were 9 or 10. Together we have climbed hills and trees, learned of love and ABCs, skinned our heart and skinned our knees. So let's start our program. We are gathered here to celebrate the time seniors spent in the school. Through their times at the school is finishing, the same day also welcoming them in their future. This is the day to go to the flashback, and at the same time, this is a day grab on upcoming opportunities as well as responsibilities. With such a mix of feelings, now it's time to recall all those memories grabbed in a video. आसमां से ऊंची है, समंदरों से गहरी, ऐसी वैसी दोस्ती नहीं, ये नंबर वन यारी है, ये नंबर वन यारी है, ये नंबर वन यारी है। मेरे दिल की
tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Raja lade phir khilana ke liye tu jeete main haar jaaun. आजा करें फिर वही शरारतें, तू भागे मैं मार खाऊं. नीति सी वो गाली तेरी, सुनने को तैयार हूँ मैं, तेरा यार हूँ. Replicate his or her own image in the student, but molds a student into a person who can build his or her own image. So we are indeed privileged and pleased to have so many amazing teachers. I request all the teachers to address on this occasion. As we all know that due to COVID-19 pandemic, your farewell is being conducted through virtual mode. And through this mode only we are going to convey our heartfelt messages. So here I am today for that. Your schooling is over. You all had been coming to school and you all had been under our supervision all the time. You studied, you spent so many years here. You learned so many things. You gained knowledge. But
with the completion of your schooling, you would be entering into the new phase of life. We can call it the second innings of life, where you would be entering into big institutions, big colleges, and you would be pursuing your higher education. Maybe you will be studying under new teachers, but I'm sure you would not be able to forget the school times. This is the time that you have to use your knowledge in the practical way. And I, on behalf of the entire Vidyalaya, wish you all the very best in your life. I want all of you to rise in your life, reach greater heights. You know, the sky is the limit. And be successful, be dedicated, be sincere, do hard work, trust yourself, have confidence. And whenever and wherever you are in your life, if you are in any kind of problem, or if you want to talk to your teachers, you can always call them. Always call me. I am available 24/7 for any kind of help if you want me to render to you. So you can call me anytime. We are always in touch with each other. Our groups will continue. And if you personally want to talk, then also we would be available. And bless you all. Do wonders and bring the laurels to the school. Greetings for the day to all, dear children. On the occasion of the virtual farewell, I would like to convey a few messages for you. Dear children, as you know that you are leaving this Vidyalaya and you are going to a big society where you will explore your talents and your knowledge in the society. So I would like to inform and convey you that wherever you work, wherever you explore your knowledge and take admission in the good institute, you try to make your career bright. And we teachers always expect our students, that the students should rise in their future and become a very good human beings, a successful person. And for that, our blessings from the core of our heart is always with you. Okay, children, I would like to give my best wishes to you for your future and for your bright career. Thank you. Hello, bachcho. उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ और खुश होंगे. आप लोगों की परीक्षाएं तो नहीं हुई, तो परीक्षा से संबंधित कोई सीख तो मैं नहीं दूंगी जो हम देते थे हर साल, लेकिन कुछ जीवन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण सीख मैं देना चाहूंगी. हमें जहां से भी कुछ अच्छा सीखने को मिले, हमें ले लेना चाहिए. शिक्षक हो, माता पिता हो, दोस्त हो, कहीं से भी कुछ भी मिले. तो बच्चों, सबसे आप चूंकि विद्यार्थी जीवन में हैं, तो आप समय का महत्व समझिएगा. एक भी क्षण को व्यर्थ नहीं गंवाइएगा. मेरे फादर कहा करते थे कि जो समय को बर्बाद करता है, समय उसे बर्बाद कर देता है. तो इसको अच्छी तरह समझिए, ये अक्षरांश सत्य है. समय के पास इतना समय नहीं कि वो आपको दोबारा समय दे सके. इसलिए आप अवसर को पहचानना सीखिए, क्योंकि एक बार जब कोई समय हाथ से निकल जाएगा, तो उसके बाद जो वो पछतावे का जो समय होता है, वो बहुत खराब होता है. तो वो समय आप अपने जीवन में न लाएं. समय का महत्व पहचानिए, एक एक क्षण को सदुपयोग कीजिए. और समय के लिए ये भी कहा गया है कि जो जीवन से प्यार करते हैं, वो समय को व्यर्थ नहीं खोते. तो आप चूंकि आप विद्यार्थी जीवन में हैं, आपके लिए इसका बहुत बहुत महत्व है. समय का महत्व पहचानिए और आप आगे बढ़िए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए. धन्यवाद बच्चों. प्यारे बच्चों, आपके
विदाई समारोह के अवसर पर मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और आशा करता हूं आप जिस भी क्षेत्र में जाएंगे, जिस भी कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप अध्ययन करेंगे, आप अपना भविष्य संवारेंगे, वहां आप अपने विद्यालय का परिचय देंगे। मैं अपनी ओर से, अपने विद्यालय परिवार की ओर से आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। धन्यवाद। गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, टुडे इज योर स्पेशल डे एंड आई एम सो ग्लैड टू सीइंग दैट यू हैव रियली ग्रोन इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ योर लाइफ। योर जर्नी विद अवर विद्यालय मे स्टॉप हियर, बट अबव ऑल इट इज अ बिगनिंग ऑफ न्यू हाइट्स फॉर यू। डियर स्टूडेंट्स, देयर इज अ न्यू फेज वेटिंग फॉर यू विद अ न्यू करियर एंड ड्रीम्स। Students, I had so much fun being your class teacher. As your teacher, I will really miss memories that we have shared together in this institute. I pray that you will achieve a lot of success in your life and your dreams may come true. Dear students, it is just to say goodbye, but you will always remain special for me. Lots of love to all of you. Thank you. परम आदरणीय प्राचार्य महोदय, हमारे विद्वान गुरुजन वृंद और प्यारे बच्चों, आज वो दिन है जब हम सबके दिल भर जाएंगे, पर बस इतना कहूँगा कि आप जहाँ भी जाएंगे बहुत याद आएंगे, आप जहाँ भी जाएंगे बहुत याद आएंगे। इस साल का बैच इतना अच्छा था जो हमारे तन और मन पर हावी रहे। श्रेष्ठ अनुशासन का परिचय दिए, अनुशासन में रहते हुए आपने समस्त कार्य किया, समस्त कार्यों को संपादित किया और इच्छा अनुरूप आप जहाँ भी जाएंगे प्रवेश पाएंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। हमारी यही शुभेच्छा है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय हिंद। ऑनरेबल प्रिंसिपल सर, रेस्पेक्टेड टीचर्स एंड डियर स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, सभी को मैं सबसे पहले यही बात बोलना चाहूँगा, जो भी मैंने आपके साथ 2 साल का टाइम निकाला वो मेरे लिए सबसे यादगार पल था, यादगार मोमेंट्स थे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जिस भी फील्ड में जाओगे अच्छा नाम कमाओगे और मैं आपके उज्ज्वल भविष्य की कामना करता हूँ। थैंक यू। गुड मॉर्निंग। एज वी ऑल नो दैट वी हैव गैदर्ड हियर टू बिड फेयरवेल टू क्लास 12th एकेडमिक सेशन 2020-21. Being class teacher of class 12th, you all are very close to me. Children, now it's time to leave the portal of KVCWS Jayan and move towards a new journey. We know that this cruel pandemic deprived you of the many things which you could have enjoyed, you have learned, you have facilitated in the premises of this KVCWS Jayan. Still, children, this is life. We have to overcome the hurdles that come towards our path. We have to face the difficulties and try to sort out all the issues properly, timely. Children, remember always to dream big. Believe in yourself, believe in your capabilities, believe in your dreams. Work hard with proper guidance from your teachers, from your friends, from your parents. Try to get success in all your endeavors. But this is not so easy. You have to work hard for all the things you want to get in your life. Children, in the 12 years of your schooling here, we have tried to inculcate good habits,
morals, ethics to you as a tool to survive in your life. Children, I pray to Ma Saraswati that you all emerge as a successful person in life. Best of luck to your next level of adventure and dreams. Thank you, children, and don't forget to be connected. Stay connected, children. Thank you. All the best. Good morning, students. I am your biology teacher. As you know, this is your farewell time. Now you are going to enter your new life. Okay. Some students maybe become a doctor, some choose another profession, or some choose another course. Okay. But one thing, keep your mind that you should all keep dreaming and do hard work for your dream. And thank you all, dear student, for your appreciation towards me as a teacher. Okay, all the best for your bright future. And one more thing I would like to say, sapne dekhna khwabe bunna bura nahi hai, nanhe kadmon ka saath dekar dekho unki ladkadahat ko sambhalna bura nahi hai, kal ki neev hai hamari inko mazboot banana bura nahi hai, apne armanon ko pura karna bura nahi hai, sapne dekhna khwabe bunna bura nahi hai. Thank you so much. The same feelings. There are a lot of my friends that I will not see them next year at our school. When you need to God, He stands up for you, and when He stands up for you, no one can stand against you. With this strong belief, wishing you all the very best in their life, now I would like to call upon some of my classmates to share their views. Hello friends. Friends, when someone asks about your best time of your life, the only thing comes in our mind, that is school time. We live a totally different life, from class to canteen, from bunk to copying each other notes, from scolded by teacher to teased by friends. Each and every moment is so alive that we are never forget even a small detail. This different world of our comes to an end when we realize that we are done with the final exam. Binding a farewell is not so easy. There is a tide of emotions. Today, I recite a poem. This poem is all about revising those wonderful memories and saying a goodbye to the best time of our life. This poem will express your thoughts in words. The moment with my friends now turning into a tale. The moments with my friends now turning into a tale. The turning point has come in which I have to say goodbye. The story of class and canteen will end now. The story of class and canteen will end now. Now the destination will be different and the way will be different. The stairs of the campus where there used to be gatherings, now the stage of those tears also has to be vacated. The turning point has come in which I have to say goodbye. We were all children when we came. We were all children when we came. How did these moments fade away? We all grew up as soon as we got the degree in hand. We all grew up as soon as we got the degree in hand. How quick did those periodic exams happen? This period of passing in a moment has also stopped now. This period of passing in a moment has also stopped now. The turning point has come in which I have to say goodbye. Look well, my friends. Do not miss anything. No one is heartbroken because of you. Forget it all. Give a hug. Promise to see you again. Because the time is passing. It is not coming again. I have to say goodbye by wiping my eyes off my heart. The moment with my friends now turning into a tale. The turning point has come in which I have to say goodbye. The turning point has come
in which I have to say goodbye. सीनियर जूनियर की डिवाइडेशन में निकल गए फर्स्ट टू टेन, लॉकडाउन कोरोना की कहर में बीत गया इलेवेंथ टू ट्वेल्थ, सोचा मेस में बैठ रंग जमाएंगे आपके संग, तब तक हो गए फाइनल ईयर का पेपर, रह गया सब कुछ सुप्रभात आदरणीय प्राचार्य महोदय, शिक्षकगण और हमारे सीनियर्स एवं प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज हमारे सीनियर्स का विदाई समारोह है, जिसके उपलक्ष में मैं इस विदाई समारोह में कुछ पंक्तियां कहना चाहती हूं। मैं रंजू कुशवाहा कक्षा 12वीं बा की विद्यार्थी हूं। कविता का शीर्षक है वो लम्हे, सब यारों के यराने दिल को फिर याद आए, वो बातें पुराने लम्हे फिर याद आए, वो बातें पुराने लम्हे फिर याद आए, वो पहला दिन वो पहली बातें, आज वो दोस्त बिछड़े तो लम्हे याद आए, लम्हे याद आए, देखा था जिन्हें कभी अजनबी सा हमने, आज वही खास इतने कि क्या बताएं, आज वही खास इतने कि क्या बताएं, वो यारों की महफिलें वो किताबों का ढेर, वो रातों की रात जागे वो क्लासरूम में सब ढेर, वो क्लासरूम में सब ढेर, देखा आज उस क्लासरूम की तरफ तो वो दोस्त मुस्कुराते बड़े याद आए, वो दोस्त मुस्कुराते बड़े याद आए, अब यही कुछ दिन हैं कुछ दिन की सोहबत, बिछड़ेंगे सब ऐसे कि हर मुस्कान पे याद आए, हर मुस्कान पे याद आए, कोई इस शहर कोई उस शहर, कोई इस गली कोई उस गली, निकलेंगे जब इस राह से वो राहगीर याद आएंगे, वो राहगीर याद आएंगे, दिल टूटता यह सोचकर कितनों की आखिरी दफ़ा है, वो बात दिल पे चुभी कि जख्म आर पार दिखाई आए, वो बात चुभी दिल पे जख्म आर पार दिखाई आए, हुए गले मिलकर जुदा किया वादा अब रहेंगे हमेशा यहाँ, आंखें नम हुई तो चुप कराती नज़र आए, आंखें नम हुई तो चुप कराती नज़र आए, वाजिद यही तो जिंदगी है जो आगे बढ़े अपने मुकाम में, शुरुआत है सभी ना जाने आगे कितने को जाने आए, ना जाने आगे कितनों को जाने आए। अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए कुछ पंक्तियां कहना चाहती हूँ, यादों की झड़ी सी हैं आँखों में छाई, हो रही है आज आपकी विदाई, यादों की
May I now request students of class 12 to share their feelings on this special occasion of farewell. Good afternoon to all. My name is Ashutosh Kumar Pandey from class 12th B Commerce. I studied from KBCWS Jain, respected principal sir, teachers and all my dear friends. आज मैं बताऊंगा कि कैसे मैंने अपने दो साल किस तरह बीत गए पता ही नहीं चला. ये इतना अच्छा समय था, इतना हमारे जो टीचर्स थे इतने सपोर्टिव थे, इतने अच्छे थे कि कभी भी हमको ऐसा नहीं लगा कि हमसे अगर कोई चीज़ नहीं, हमारे क्वेश्चंस थे वो नहीं सॉल्व होते थे तो हमें हमेशा मोटिवेट करते थे और हमारे हर सोल्यूशंस को उन्होंने सॉल्व करके दिया, समझाया, हर चीज़ समझाया. जब भी हम डीमोटिवेट होते थे वो हमसे पूछते थे कि क्या दिक्कत है, हमेशा हमें सपोर्ट किया, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, किसी भी चीज़ में हो. और हमारे जो फ्रेंड्स बने इस क्लास 11th में, जो 12th में रहे और आगे भी रहेंगे, इतने अच्छे फ्रेंड्स थे कि क्या ही कहना हम सब के बारे में. इतने हमने इतने हंसी मजाक किए, इतने अच्छे समय बिताया कि वो सब एक हमारी अच्छी मेमोरी रह गई. और पर हर चीज़ का एक एंड होता है, तो हमारा भी क्लास 12th का एक एंड आ गया है. और मैं अपने जूनियर्स को यही कहना चाहूँगा कि आप भी अपना 11th 12th अच्छे से पढ़ के, थोड़ा बहुत हंसी मजाक करके, मस्ती करके, पर पढ़ाई भी करते रहें और अपने टीचर्स का हर बात माने, डिसिप्लिन में रहें, प्रिंसिपल सर का बात माने और ऐसे ही पढ़ते रहें. और हेलो, दिस इज़ पार्थ. पहले तो डर लग रहा था कि बोले क्या, फिर बाद में याद आया कि यहाँ पे तो सारे अपने फ्रेंड्स हैं, पहले से सबको पता है कि मैं कैसा हूँ, तो डरना क्या है. ठीक है, शुरू करता हूँ. लिखा है मैंने, मुझे याद आती हैं वो क्लास की सारी मस्तियाँ. फर्स्ट पीरियड से लास्ट पीरियड तक हम अपनी धुन में जिया करते थे. बीच क्लास में लंच करना और पकड़े जाने पर एक दूसरे का नाम लगाना, और लंच के बाद जैसे मैथ्स पीरियड का शुरू होना सबकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाना, और मैम का आते ही एक ही क्वेश्चन पूछना, नोहर कहाँ है. और मैम हमें हमेशा एक ही डायलॉग से ट्रोल करती थी कि आप अपने करियर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हम अपना 100% एफर्ट देते हैं, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है. ये मैम अक्सर हमें सुनाया करती थी और इसी को कह के डांटा भी करती थी. जब कभी निधि मैम गुस्सा होती थी तो कहती थी, रुकिए अभी आपके पेरेंट्स को फ़ोन लगाते हैं, बहुत दिन हो गया है आपके पेरेंट्स से बात किए, अब ये सब सुनने को कहाँ मिलेंगे. वो मंजिल आ गई है जहाँ पे अब सबको बिछड़ना पड़ रहा है, अब सबकी मंजिल अलग अलग है, मगर हम सबको हमारी यादें जोड़ कर रखेंगी. थैंक यू वेरी मच. प्रिंसिपल सर, टीचर्स एंड ऑल माय डियर फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले रूपा मैम को थैंक्स बोलना चाहूँगा जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं अपने स्कूल की यादें शेयर कर सकूँ. 11th और 12th ये दो साल एक खूबसूरत सपने की तरह थे, जिसमें ढेर सारी मस्ती, टीचर्स का ढेर सारा प्यार और थोड़ा गुस्सा, और दोस्तों की बहुत सारी यादें शामिल हैं. क्या टाइम था, सारी टेंशन सारी परेशानियाँ दोस्तों के साथ मिलकर दूर हो जाती थी. अगर दोस्त हो तो सारी बातें मजाक लगने लगती हैं. वो टॉयलेट के बहाने स्कूल कैंपस का टूर करना, वो साथ की गई शरारतें, वो क्लास रूम के अंदर बैठ के मैचेस देखना, वो हर बात को हंसी मजाक बना देना, वो क्लासेस बंक करना, वो रूपा मैम का डर, वो राजेश सर की फनी क्लासेस, वो अकाउंट्स की एक्साइटिंग क्लासेस और इकोनॉमिक्स की बोरिंग क्लासेस, वो रूपा मैम के जोशीले भाषण और रोजी मैम के मोटिवेशन वाले स्पीक्स कभी नहीं भूलेंगे. वैसे एक टीचर होना बड़ा ही मुश्किल काम है, क्योंकि टीचर और सड़क एक जैसी होती हैं, खुद तो एक जगह पर होती हैं पर दूसरों को उनकी मंजिल तक पहुंचा देती हैं. मैं अपने सारे टीचर्स को बहुत सारा धन्यवाद बोलना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने खुद से पहले स्टूडेंट्स के फ्यूचर के बारे में सोचा, उन्होंने किसी भी स्टूडेंट को खाली नहीं छोड़ा, उन्होंने स्टूडेंट के हर सवाल का जवाब दिया और कभी उन्हें अकेला नहीं छोड़ा. और अंत में मैं अपने टीचर्स के लिए यही बोलना चाहूँगा कि हम तो छोटे से पौधे थे, एक पेड़ बनाया आपने, हम तो स्कूल से भी डरते थे, स्कूल का असली मतलब बताया आपने, और जहाँ भी जाएंगे आपको याद करेंगे,
क्योंकि शिक्षक का असली अर्थ समझाया आपने। धन्यवाद। गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। हाय, माय नेम इज स्वीटि कुमारी फ्रॉम क्लास 12th बी, स्टडिंग इन केंद्रीय विद्यालय स्कूल सीरबीएस जैन। रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, टीचर एंड माय डियर फ्रेंड, मैं आपको अपने मतलब 2 साल मेरे कैसे बीत गए थे स्कूल में उसके बारे में बताने जा रही हूँ। गाइज, मैं मतलब 12 साल DAV स्कूल से बिताकर फिर 2 साल इस स्कूल में बिताना था। मुझे डर लगा था जब मेरा एडमिशन हुआ कि कैसा होगा स्कूल, टीचर सपोर्ट करेंगे भी कि नहीं करेंगे पढ़ाई लिखाई में, क्योंकि मेरे को इसके बारे में पता नहीं था स्कूल के बारे में। जब यहाँ आई तो कॉमर्स मिला मुझे, कॉमर्स में पढ़ी स्टडी करी और मतलब टीचर्स थे। जब मेरी मुझे डर लगता था कि मतलब कॉमर्स ली हूँ सॉल्व हो पाएगा भी कि नहीं हो पाएगा अकाउंटेंसी, तो ऐसा नहीं था, सॉल्व होते थे। मैम लोग मदद करती थी, सारे टीचर्स हेल्प करते थे पढ़ाई लिखाई में, खासकर रूपा मैडम ज़्यादा हम लोग बच्चों पर ध्यान देती थी हर चीज़ पर, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, और हमें हमेशा बोलती रहती थी कि पढ़ लो बच्चे, सीनियर हो गए हो, बच्चे नहीं रहे हो, बड़े क्लास में आ गए हो। और सपोर्टेड थी, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती थी, मतलब मस्ती मजाक के साथ साथ पढ़ने भी बोलती थी। हमारे दोस्त भी बने 11th में, कुछ झगड़े भी हुए दोस्तों के साथ, बट बेस्ट फ्रेंड बन गए हैं अब, और लाइफ में मिलने का भी मौका नहीं मिल पाता है कभी कभी कि मिल पाएंगे भी कि नहीं मिल पाएंगे। अब मैं यही चाहूँगी भगवान से कि मेरे दोस्त हमेशा मिलते रहे मुझे, मतलब यही दोस्त मिले और नहीं चाहिए दोस्त, क्योंकि ये बहुत अच्छे दोस्त हैं, हेल्प किए मेरी हर चीज़ में, पढ़ाई लिखाई सपोर्ट, खेल कूद में भी, और टीचर्स भी सपोर्ट किए। मैं खास करके रूपा मैडम को थैंक यू बोलना चाहूँगी और सारे टीचर्स को भी जो मुझे इतना मतलब सपोर्टेड, इतना मतलब केयर करने के लिए, मुझ पढ़ाई लिखाई पर ध्यान देने के लिए बोले कि पढ़ाई लिखाई सब पहले इम्पोर्टेंट है, बाकी सब बाद में। थैंक यू मैडम। ये इस स्कूल में मैंने मतलब ये मेरे बैग भी गए हैं, रुपया मैडम ने CBSE रूम में रखा था, मेरी फ्रेंड्स लोग के भी रखे थे और बोल के कि बंग मारे हैं, बट ये भी बहुत इस समय बहुत ही खास था मेरे लिए, तो खास था बाकी के लिए पता नहीं, बट मैं इस स्कूल में मतलब 2 साल बिता ली। बहुत याद आती हैं स्कूल की छोटी छोटी बातें, कभी कभी सोचती हूँ कि काश फिर से बच्चे बन जाते, स्कूल चल जाते, क्योंकि टीचर्स की डांट वो पढ़ाई लिखाई के लिए बोलना बहुत ही अच्छी लगती थी, भले थोड़ा दिल मतलब एक दिन के लिए रहता था कि डांट दी आज मैडम, डांट दी आज कैसे डांट दी, बट अगले दिन भूल जाते थे। थैंक यू रूपा मैडम, आप इतना सपोर्ट करने के लिए मेरे को। और लास्ट में यही मैं अपनी जूनियर्स को कहना चाहूँगी कि पढ़िए, हंसते हुए पढ़िए, अपने लाइफ को एंजॉय करिए, मस्ती में पढ़िए और अच्छे से पढ़िए। थैंक यू। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम बुजगेन्द्रहारम सदा बसंतम हृदयारविन्दे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, आई एम राजस्थान फ्रॉम क्लास 12th ऑफ केंद्रीय विद्यालय CWS जैन। रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर, टीचर एंड माय डियर फ्रेंड्स, मैं अपने स्कूल के 2 साल का एक्सपीरियंस बताने जा रहा हूँ। मैं अपने स्कूल में 2 साल मेरा कैसे बीत गया मुझे पता नहीं चला, ये सिर्फ मेरे दोस्तों और टीचर्स के हेल्प से हुआ है। टीचर मुझे इतने मुझे मोटिवेट किए, डीमोटिवेट होने से बचाए कि मुझे बहुत अच्छा लगा। और हमारे होमवर्क कंप्लीट न करने पर कभी हमें प्यार से समझाते तो कभी डांट से समझाते, लेकिन हमें होमवर्क कराते थे, हमें वो बहुत अच्छा लगता था। और दोस्तों के साथ मेरा हंसी खुशी और दोस्तों के साथ बैठ के पढ़ना, कभी क्लास बंक मार के ग्राउंड में जाके दोस्तों के साथ पढ़ना, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। स्पेशली मैं अपने रूपा मैम को थैंक्स बोलना चाहता हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे इतना ज़्यादा मोटिवेट किया जिन्होंने आज तक मुझे अपनी लाइफ में किसी नहीं किया। एक बार उन्होंने बोला कि मैं अपने पैर से पैरालाइज हूँ, लेकिन मैं हमेशा कभी इसका टेंशन नहीं लेता हूँ, कभी डीमोटिवेट नहीं रहता हूँ, हमेशा मेरे पास पॉजिटिव एटीट्यूड रहती है, मैं हमेशा दोस्तों के साथ हंसी खुशी, हमेशा नॉर्मल इंसान के साथ के जैसे हमेशा
खेलते रहता हूँ, कूदता रहता हूँ। ये देख के मुझे रूपा मैम ने बोला कि मुझे देख के उनको मोटिवेशन मिलती है। स्पेशली मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ, थैंक यू सो मच मैम मुझे इतना मोटिवेट करने के लिए। अब मैं अपने जूनियर्स को यही बोलना चाहता हूँ कि हमेशा लाइफ में पढ़ने के साथ साथ खेल कूद भी करें, हमेशा एंजॉय करें और खेलने के चक्कर में पढ़ाई बिल्कुल ना भूलें। मैं अपनी स्कूल लाइफ पर दो लाइनें बोलना चाहता हूँ कि याद आते हैं वो स्याही से रंगे हाथ, कि याद आते हैं वो स्याही से रंगे हाथ, क्या दिन थे वो जब करते थे लंच दोस्तों के साथ। धन्यवाद। जहाँ पहली बार गए थे घर वालों को छोड़ के, दोस्ती करना जहाँ पर सीखा था कुछ नया सा रिश्ता जोड़ के, स्कूल में टीचर के हम प्यार से नए नए नाम बनाते, हर रोज टीचर को गुड मॉर्निंग का लंबा गीत सुनाते, टीचर जब पीछे मुड़ता तो हम छिप कर टिफिन गाते, लंच ब्रेक होने से पहले ही सारे टिफिन खत्म हो जाते, वो चौक के छोटे छोटे टुकड़े करके एक दूसरे के ऊपर फेंकना, वो पेंसिल से पेन में कन्वर्ट होने वाली फीलिंग, कैंटीन के समोसे जो हम बड़े शौक से खाते, वो वॉशरूम में हम सब का एक साथ जाना और आधा लेक्चर वहीं बिता के आना, वो स्कूल के लैब की बातें, कोई एक पानी पीने जाता तो सभी उसे अपनी बॉटल पकड़ाते, वो कॉपी का कवर और प्रिंसिपल ऑफिस जाने का डर, वो एग्ज़ाम्स में होने वाली चीटिंग, इशारों में आंसर बताना और पकड़े जाने पर लास्ट वार्निंग टीचर का ऐसा बोल के जाना, बर्थडे पर सबको एक एक और अपने बेस्ट फ्रेंड को दो चॉकलेट देना, वो 15 अगस्त के लड्डू, तो लेक्चर के बीच की हुई बातें, वो होली होने से पहले होली मनाना और बेचारे दोस्तों के ऊपर पानी फेंक के आना। दिन महीने साल ये कब बीत गए समझ ही नहीं आया, और ये स्कूल कब ख़त्म हो गया पता ही नहीं चला। थैंक यू फॉर शेयरिंग योर वंडरफुल मेमोरीज विद ऑल ऑफ अस। दिस स्कूल इज़ अवर सेकेंड होम वेयर वी ऑल हैव स्पेंड 12 ईयर्स ऑफ अवर लाइफ। We will never forget these moments. Each and every moment of school is so close to our heart, and we keep every page of those moments in our memories. I wish you all the best on behalf of the entire school and wish you a very bright future. Now at the end, I request the Honorable Principal Sir to give his best wishes to these children. प्यारे बच्चों, उपस्थित शिक्षकों एवं उपस्थित अभिभावकों जो इस फेयरवेल के वीडियो को देख रहे हैं, सभी को मेरा नमस्कार। ये वर्चुअल मोड में हमें फेयरवेल इसलिए कराना पड़ रहा है क्योंकि जान रहे हैं कि कोरोना एक ऐसी महामारी देश में फैली हुई है, ना कि सिर्फ देश में बल्कि पूरे विश्व में फैली हुई है, जिसमें स्वास्थ्य की चिंता करना या बच्चों की स्वास्थ्य की चिंता करना हमारी पहली प्राथमिकता है। हम उसके साथ समझौता नहीं कर सकते। यह कहना हमें भी ये फेयरवेल जैसा कार्यक्रम ऑनलाइन कराना कहीं से समझ नहीं आ रहा था कि ये बच्चों को हम कैसे बताएं, कैसे उनको विदाई दें, परंतु इन परिस्थितियों को दृष्टिगत रखते हुए हमने ये रास्ता निकाला कि हम सभी बच्चों को, सभी शिक्षकों से आशीर्वचन दिलवाएं, बच्चे अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, मेरी ओर से जो मेरी भावनाएं हैं वो भी मैं बच्चों को व्यक्त कर सकूं। सभी बच्चे अच्छे परीक्षा फल से पास हो चुके हैं, मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई समस्त छात्र छात्राओं को जिन्होंने काफ़ी बढ़िया नंबर से पास किया है, वो अगले जाने वाले कॉलेज में एडमिशन लेंगे, वहाँ की मेरी ओर से उनको ढेर सारी शुभकामनाएँ। विद्यालय के समस्त बच्चे प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए हैं, इसके लिए सभी बच्चे निश्चित रूप से बधाई के पात्र हैं। इस बार CBSE ने अपनी परीक्षाएं नहीं कराई थी, फिर भी रिजल्ट जो था एकदम एक्यूरेट बना है। जिस बच्चे को जितना
उसका नंबर आ रहा था उतना दिया गया है और उस आधार पर आपने परीक्षा में भरी सफलता पाई है, इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। मेरी ओर से आपको आने वाले जीवन के लिए भविष्य की शुभकामनाएं एवं बधाई। धन्यवाद। I would like to take this moment to thank some people wholeheartedly, beginning with Honorable Principal Sir, Mr. Y.K. Pandey Sir, all the teachers and all my dear friends. Last but not the least, I would like to thank seniors who are embarking upon their future journey. I would like to wish them the best in their future. Once again, thank you all of you. Thank you for all your efforts.